रोग भी ऐसे आएंगे, एक तो देख लिया सबने, मेडिकल साइंस कुछ नहीं कर पाएगी, इसमें तो कुछ कर भी पाए लेकिन मानसिक रोगों की कोई दवाई नहीं। 20 गोली खाएंगे तो भी नींद नहीं आएगी, क्योंकि ब्रेन हाइपर एक्टिव हो जाएगा। योगी बनना है तो लाइट भोजन कर दो, रात का खास। नाश्ता भी लोग डट के करते हैं। नाश्ते को इंग्लिश में क्या कहते हैं? ब्रेकफास्ट।